बटिया गिरदनवा के अंदर सैलाब ने काफ़ी ज़्यादा तबाहकारियाँ की थी, जिससे लोगों को बहुत ज़्यादा नुकसान हुआ था। फसलों की सूरत में, मकानात गिरने की सूरत में या दीगर जो इनके माल मवेशी या दीगर नुकसानात थे, उनके अज़ाला के लिए हुकूमत पंजाब की जानिब से रिलीफ का सिलसिला जो है वो शुरू कर दिया गया है और लोगों को जो है इस वक़्त उनकी माली इमदाद भी की जा रही है। जो उनके नुकसानात हैं, उनका अज़ाला जो है वो भी किया जा रहा है और उनके अज़ाले के लिए मज़ीद जो लिस्टें वग़ैरह हैं, वो भी तैयार की जा रही है। हमारा गाँव जी बुर्ज बस्ती और सैलाब की वजह से जो मुतासर हुए हैं, हमें 50,000 रुपये कैश और बकिया रकम जो है वो कार्ड मिला है। मेरी रिक्वेस्ट है गवर्नमेंट पंजाब से कि जो हमारे मकान डैमेज हुए हैं और उसका हमें जो है ना रिलीफ दिया जाए। हमें तो कुछ नहीं मिला, मकान हमारे को तो नुकसान हुए। थाना जलालपुर बटिया पिंड कोट पहलवान जी जो भी नुकसान हुआ है साडा हुकूमत पूरा तामन नहीं किया।